तुम मैगी खाएगी? दोस्तों आज ये ही बना वीडियो के देखो, खा। इसका बहन बहुत ही चालाक है। देखो क्या करेगा, अभी देखते रहो, मजा आएगा। इसमें अरे ज्यादा मैगी हो तो गई बना और लिया। उसमें कम हो रही है। आइडिया। अब मैं इस वाले को थोड़ा सा फैला देती हूँ। ले बहन, ये ले तेरे लिए बड़े वाले बोल में। खा खा। एक सेकंड, मुझे उसमें ज्यादा क्यों लग रहा है? अरे नहीं नहीं, उसमें ज्यादा है। जो भी है उसको इधर दे। अरे तो खुद देखना, उसमें ज्यादा है और इसमें इतना कम है। और वैसे भी ये छोटी कटोरी है। दे। अरे नहीं, इसमें कम है। अरे सुन तो, मैं इसी को खाऊंगी। अरे यार ये कितनी चालाक है। क्या आपके भाई बहन भी ऐसे ही करते हैं?